दोस्तों, सूखी खांसी के लिए केमिस्ट ने मुझे ये दी थी, ये देख लें आप। अगर आपको कभी सूखी खांसी हो तो ये ला सकते हो, मांग सकते हो, क्योंकि कई केमिस्ट जो होते हैं वो बिना उसके नहीं देते, तो ऐसे मांग सकते हो आप। ठीक है, देख रहे हो, ये देख लें। मैंने उसे ये बोला था कि सूखी खांसी हो रही है, ठीक है, तो ये ला सकते हो केमिस्ट से, देख लें। ठीक है।